वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये अल्टो है और इसका प्रॉब्लम है कि यहाँ फ्यूल पंप पे लाइन नहीं जा रहा है और रिले में सब लाइन ओके है और पेट्रोल नहीं आ रहा, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो हम लोग इसको डायरेक्ट करके लेके आए हैं। तो हम लोग पहले इसका आपको वायरिंग दिखा देते हैं। ये आपका देख सकते हैं, ये फ्यूल पंप का रिले है। तो पहले हम लोग चेक करते हैं इसका, मैं सब पहले मेन चेक करते हैं। लाइन दीजिए। ये आप देखिए एक लाइन आ गया, ये आपका फ्यूल पंप का जो जाता है वो हो गया, ठीक है। और एक इसका में चाबी लाइन आ गया और ये आपका हो गया ऑन करता है ग्राउंड, जो रिले को ऑन करता है। तो अभी आप देखिएगा, हम लोग एक बार ऑन ऑफ करिएगा, ये आप देखिएगा ये अभी ऑन हो जाएगा। तो ये रिले का जो ग्राउंड है वो भी ऑन हो गया है, जो ECM से आता है। तो यहाँ पे हम लोग का वायरिंग पूरा सही है और इसको डायरेक्ट करने से भी ना यहाँ फ्यूल नहीं आता है, मोटर ऑन नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ तक लाइन नहीं आ रहा, ये आपका मोटर का हो जाता है। ये जो पिंक कलर का वायर हो गया, देखिए ब्लैक का तो ग्राउंड आ रहा है, लेकिन इसका में जो मेन आना चाहिए ना चाबी ऑन करने से, वो नहीं आ रहा। तो हम लोग ने बैटरी से डायरेक्ट दिया है। तो हम लोग मोटर चेक करने के लिए तो गाड़ी स्टार्ट करके लेते आए हैं। तो अब हम लोग इसको चेक करते हैं। सबसे पहले कंटिन्यूटी चेक करेंगे, जहाँ से पहले बाहर रिले से लेकर अंदर तक जो वायर आया है उसको कंटिन्यूटी चेक करते हैं। तो पहले यहाँ आइए, आपको दिखलाते हैं कौन साइड पे। तो ये आप देखिए, अभी हम लोग यहाँ पे अभी इसको ग्राउंड लगाते हैं। यहाँ पे आपको वायर जो दिख रहा है ये पिंक कलर का वायर है, ये देख सकते हैं, ये पिंक कलर का वायर है। तो हम लोग पहले इसको चेक कर लेते हैं। ये 1 मिनट, ये दिख रहा है आपको। तभी हम लोग इसका मैं ग्राउंड एक बार चेक कर लेते, लाइन आ रहा है कि नहीं। दीजिए, ऑन करिए। डायरेक्ट किए है, चाबी ऑन है? चाबी ऑन नहीं है, रुकिए, जाइए, ऑन कर दिए। तो अब ये चेक करते हैं पहले यहाँ लाइन आ रहा है कि नहीं। तो ये देखिए, अभी हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट बाहर से हम लोग डायरेक्ट किए हुए हैं। तो ये देखिए यहाँ तक लाइन आ रहा है। तो अब हम लोग को इसका कंटिन्यूटी चेक करना है। इस वायर से लेकर वो वहाँ का आपका अंदर तक में एक वायर जाता है, ये आपको दिखला दे रहे हैं मेन वायर का, ये देखिए। तो हम लोग वहाँ से यहाँ कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं, फिर मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे लाइन नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है कि वायर यहाँ से लेकर वहाँ तक का बीच में कहीं वायर कटा हुआ है। तो हम लोग एक चीज़ ये भी कर सकते हैं कि हम लोग बाईपास भी कर सकते हैं, नहीं तो फिर अगर ओरिजिनल वायरिंग भी कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग पहले इसको खोलते हैं, चेक करते हैं वायर कहाँ पे प्रॉब्लम है। ये देखिए जो यहाँ पे मेन लाइन है ना, वो हम लोग का मेन लाइन आ गया। रीज़न क्या था आपको बता देता हूँ पहले। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कार्बन आपको दिखता होगा बहुत सारा, ये कार्बन आया हुआ था, ये जो पिंक वायर है। तो इसको हम लोग साफ़ किए तो लाइन आ गया। लेकिन अब एक और इसका में प्रॉब्लम क्या है कि इसमें अभी ग्राउंड नहीं आ रहा। तो ये दिखलाइए, दिखाई दो मामा यहाँ पे। ये भी आप देखिए यहाँ ये मेन लाइन आ गया, लेकिन ग्राउंड नहीं आ रहा। तब हम लोग ग्राउंड चेक करना होगा। ये आप देख सकते हैं ग्राउंड है, ये ग्राउंड में लगा के हम लोग चेक कर रहे हैं तो मेन नहीं आ रहा है। तो मेन आ गया लेकिन ग्राउंड अभी नहीं आया, तब ग्राउंड हम लोग को चेक करना पड़ेगा। और ऐसे तो मेन आ रहा है। तो चलिए हम लोग पहले प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ग्राउंड का वायर पूरा इधर से आता है, इसको चेक करना है हम लोग को, और पीछे भी वायर जाता है। तो दोनों वायरिंग ग्राउंड इसका चेक कर लेते हैं।